So hi everyone and welcome back once again to the channel. So now guys, the RBI Grade B phase 1 is now around the corner. So many of you were asking this question and again that which schemes are very important for the RBI examination and which we can effort to leave. Kaun si schemes hum chhod ke ja sakte hain exam ke liye aur kaun si scheme hume karni hi karni. So here in this video guys, I am going to provide a list of top 250 government schemes for the upcoming RBI Grade B examination which you have to do for the upcoming examination. Now you must be wondering, 250 questions, 250 scheme bata ke aapne kaun si important scheme bata di. So yaar dekho, if you want to clear this examination, you have to do these much number of schemes. It is required because schemes are important for both the phases, phase 1 and phase 2. And you never know that from which scheme they are going to ask you a question. Alright. Just the last time, there was a question from that Rashtra Gokul mission. There was no point. There was no point in asking question from Rashtra Gokul mission, right? But they asked a question from that mission, that scheme. So you cannot say that is the scheme se to question nahi aayega. Aisa kuch bhi nahi hai. So I have identified around 230 schemes actually. Ye top 250 bhi nahi hai. 250 se kam hi hongi ye. So these schemes are very, very important for the upcoming examination and you have to do all of them, right? Now, the list, this list, you can, I'm telling you the list and through this list, I'm going to tell you which schemes are very, very important, which schemes are important, which scheme you have already covered in the PIB and which scheme you have to cover through the schemes in news document, right? So everything will be discussed. Zyada time nahi lunga, 10-15 minute mein baat chit karke khatam karenge. Theek hai, toh chalo start karte hai. Let's begin with. First of all, let's talk about the schemes from the Ministry of Health and Family Welfare. Ministry of Health and Family Welfare ki baat karte hain, and I have provided actually the index of all the 3 PDFs which I have provided to the enrolled student. Un index mein se maine ye jo highlight kar rakha hai, these highlighted schemes are very important for you, right? So there are certain ministries, first of all, which are very, very important for the exam. Ministry of Health, Ministry of Finance, Ministry of Agriculture, Ministry of Rural Development, Ministry of Women and Child Development, Social Justice and Empowerment. These ministries are very, very important. Okay? So in Ministry of Health and Family Welfare, what you have to do is Suman, Ayushman Bharat, of course, very, very important. Janani Suraksha Yojana, Shishu Suraksha Karyakram, Mission Indradhanush, Intensified Mission Indradhanush, Rashtriya Arogya Nidhi, very, very important. National Digital Health Mission bhi kaafi important hai. Pradhan Mantri Surakshit Matritva Abhiyan, bahut baar isme se question aa chuka hai. Electronic Vaccine Intelligence Network, this is also very important. Pradhan Mantri Ayushman Bharat Health Infrastructure Mission, bahut recent scheme hai, toh isliye kaafi important ho jati hai. Telemanus, we have discussed a lot of times in PIB, Digital Health Incentive Scheme, again from the PIB, Muskan Scheme from the PIB. Theek hai? But dekho, ab isme bahut sari schemes aisi hongi jo aap already PIB mein se kar chuke hoge. So around 150 schemes hi bachengi jo ki aapko is document se karni padengi. Alright. Ministry of Education. Ministry of Education, you have to do Yuva, you have to do Stride, you have to do Study in India, you have to do Institute of Eminence. These are very important, right? Then Rashtriya Uchchatar Shiksha Abhiyan is very, very important. Nishtha is very, very important. STARS project, bar bar news mein aata hai, kaafi important hai. Unnat Bharat Abhiyan bhi very important. Nipun Bharat mein toh mujhe batane ki zarurat nahi padni chahiye that how much important this is. Imprint अभी अभी हमने recently PIB में discuss करी है, तो जितना हमने वहाँ पे discuss किया है, that is enough. समग्र शिक्षा scheme 2.0, और इसमें मैंने कुछ updates भी दिए थे in the government schemes revision, वो भी करके जाने हैं updates सारे. PM portion very, very important, बहुत ज़्यादा important है. New India Literacy Program, I should not tell you how much important this scheme is. National Means Cum Merit Scholarship, because it was the news, that's why it is important. भाषा संगम इनिशिएटिव, पीएम श्री स्कूल तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है. पीएम यूआर 2.0 रिसेंटली लॉन्च हुआ है, इसलिए इंपॉर्टेंट है. एंड पंडित मदन मोहन मालवीय नेशनल मिशन ऑन टीचर्स एंड ट्रेनिंग, रिसेंटली डिस्कस्ड इन पीआईबी, राइट. मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में तो गाइज ऑलमोस्ट ऑल द स्कीम्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, यू कैनॉट एफोर्ड टू लीव एनी पर्टिकुलर स्कीम, राइट. स्टैंड अप इंडिया गोल्ड मोनेटाइजेशन, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, जीवन ज्योति बीमा योजना SGB, प्रधानमंत्री जनधन योजना, मुद्रा योजना, वय वंदना योजना एंड अटल पेंशन योजना. अलोंग विद दिस यू नीड टू डू नेशनल पेंशन सिस्टम, स्वामी फंड बार बार न्यूज में आता है इसलिए इंपॉर्टेंट है. एक्सपेंशन ऑफ क्रेडिट लाइन गारंटी स्कीम, इंडिया इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट डेवलपमेंट फंड स्कीम, रिसेंटली हमने पीआईबी में पढ़ा है.
एंड सुकन्या समृद्धि योजना ऑल्सो इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ऑल राइट, ओवरवेल्म नहीं होना, इतनी लिस्ट को देख के ओवरवेल्म होने की जरूरत नहीं है। ऑल दीज स्कीम्स यू हैव ऑलरेडी स्टडीड इफ यू हैव गॉन थ्रू ऑल दोज रिविजन क्लासेस ऑफ गवर्नमेंट स्कीम, आप ये सारी स्कीम्स ऑलरेडी कर चुके हो तो चिंता करने की बात नहीं है। एंड येस, मोस्ट ऑफ द पीपल आर सेइंग दिस थिंग कि केवल उन्हीं क्वेश्चन उन्हीं स्कीम्स में से क्वेश्चन आते हैं जो कि न्यूज में रहती है, ऐसा कुछ भी नहीं है। और चलो अगर ऐसा भी मान लो दैट, देन ऑलमोस्ट सारी स्कीम्स ना न्यूज में आ जाती है किसी ना किसी तरीके से, कुछ नहीं तो पार्लियामेंट्री रिप्लाई तो ऑलमोस्ट हर स्कीम का आता ही है। तो यू कैन से दैट एवरी अदर स्कीम जो हम मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, ऑल दीज स्कीम्स हैव बीन इन न्यूज इन द लास्ट वन ईयर। राइट, तो डोंट थिंक कि भाई पुरानी स्कीम से क्वेश्चन नहीं आएगा, आएगा। और अगर आपको बजटिंग करनी है गाइस, तो दैट्स अप टू यू, आई एम हियर टू गाइड यू। अगर आपको सुनना है तो सुनो, अदरवाइज दैट्स योर विश। राइट, नाउ मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर एंड फार्मर्स वेलफेयर सेंट्रल सेक्टर स्कीम फॉर फॉर्मेशन एंड प्रमोशन ऑफ 10,000 एफपीओ, वेरी इंपॉर्टेंट। ऑल दी फंड्स आर वेरी इंपॉर्टेंट। हॉर्टिकल्चर क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम, कृषि सिंचाई योजना, इसमें से क्वेश्चन आ सकता है इस बार कि एक तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाती है बिकॉज रिसेंटली जो पर ड्रॉप मोर क्रॉप कॉम्पोनेंट था उसको इससे बाहर कर दिया है। राइट, द पर ड्रॉप मोर कॉम्पोनेंट, पर ड्रॉप मोर क्रॉप कॉम्पोनेंट इज नाउ आउट ऑफ द एम्बिट ऑफ प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, दैट मेक्स दिस स्कीम वेरी इंपॉर्टेंट। पीएम आशा योजना वेरी इंपॉर्टेंट, सॉइल हेल्थ कार्ड, आरकेवीवाई रफ्तार, प्रधानमंत्री किसान योजना, परंपरागत कृषि विकास योजना, दीज डेज द गवर्नमेंट इज फोकसिंग वेरी मच ऑन ऑर्गेनिक फार्मिंग, सो देर आर हाई चांसेस ऑफ एनी स्कीम फ्रॉम द ऑर्गेनिक फार्मिंग इकोसिस्टम से आने के काफी चांसेस हैं। प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना, फसल बीमा योजना, कृषि विज्ञान केंद्र इज वेरी इंपॉर्टेंट, नेशनल डेयरी प्लान आई एम सेइंग इंपॉर्टेंट बिकॉज इसका फेज टू अब लॉन्च होने वाला है इन नियर फ्यूचर, दैट्स व्हाई दिस स्कीम बिकम्स इंपॉर्टेंट। मिशन फॉर इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट ऑफ हॉर्टिकल्चर, नेशनल मिशन ऑन ऑडिबल ऑयल्स, ऑयल पाम, दीज स्कीम्स रिमेन इन न्यूज और अभी ये रिसेंट न्यूज में आई है इसलिए सारी स्कीम इंपॉर्टेंट है एंड दीज हैव बीन डिस्कस्ड इन पीआईबी अ लॉट ऑफ टाइम्स। एग्रीकल्चर मार्केटिंग इंफ्रास्ट्रक्चर स्कीम, क्रॉप रेजिड्यू मैनेजमेंट स्कीम, नेशनल नेचुरल फार्मिंग मिशन, सब मिशन ऑन एग्रीकल्चर मैकेनाइजेशन, भारतीय प्राकृतिक कृषि पद्धति एंड एग्री क्लिनिक्स एंड एग्री बिजनेस स्कीम्स, ये जितनी लास्ट में है ये सारी अपने पीआईबी में ऑलरेडी पढ़ चुकी है। मैं बार बार कह रहा हूँ, डोंट बी यू नो डोंट पैनिक बाय लुकिंग अ लॉन्ग लिस्ट ऑफ गवर्नमेंट स्कीम, बहुत कम स्कीम्स हैं, ये आराम से हो जाएंगी। बार बार हमने कर रखी हैं ये पीआईबी में भी और गवर्नमेंट स्कीम के रिविजन सेशन अभी अभी कंडक्ट हुए हैं। आई एम प्रोवाइडिंग दिस लिस्ट सो दैट जस्ट बिफोर द एग्जामिनेशन यू गाइस कैन क्विकली रिवाइज ओनली दीज स्कीम्स, ठीक है जी। और इतना तो गुरु करना ही पड़ेगा वरना 2 लाख रुपए महीने की, 1.5 लाख रुपए महीने की नौकरी नहीं मिलेगी। राइट, और इतनी प्राइड एंड ऑनर की जॉब अगर आपको चाहिए तो गाइज आपको थोड़ा एफर्ट, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एफर्ट तो डालना ही पड़ेगा। मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट पे आ जाते हैं, मनरेगा वेरी इंपॉर्टेंट, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण, सड़क योजना डे एनआरएलएम, ये ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी वुमेन के लिए लॉन्च हुई थी, कुछ टाइम पहले ही लॉन्च हुई है इसलिए इंपॉर्टेंट है। 1GP 1BC सखी मिशन इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट, DDU GKY वेरी इंपॉर्टेंट, सांसद आदर्श ग्राम योजना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, श्यामा प्रसाद मुखर्जी अर्बन मिशन, नेशनल सोशल असिस्टेंस प्रोग्राम, मिशन अंत्योदय, महिला किसान सशक्तिकरण परियोजना एंड डिजिटल इंडिया लैंड रिकॉर्ड्स मॉडर्नाइजेशन, ठीक है। ये अभी रिसेंटली न्यूज में आई थी तो दैट्स वाई ये इंपॉर्टेंट बन जाती है। अब आ जाओ पार्ट टू वाली PDF पे जिसमें आपको कुछ कम स्कीम्स मिलेंगी, सबसे ज्यादा आपको पार्ट वन में और पार्ट टू में मिलेगी, थर्ड पार्ट में बहुत कम स्कीम्स हैं जो कि आपको करके जानी है। इन द थर्ड PDF यू हैव टू डू अ वेरी लेस नंबर ऑफ स्कीम्स, ठीक है, सो डोंट बी अफ्रेड, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स डे NULM, प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन हृदय, अमृत 2.0 ऑफकोर्स, PM स्वनिधि वेरी इंपॉर्टेंट, स्वच्छ भारत मिशन अर्बन सेकेंड एडिशन, स्मार्ट सिटीज मिशन इसलिए इंपॉर्टेंट है बिकॉज इसको एक्सटेंड किया गया है रिसेंटली, नेशनल अर्बन डिजिटल मिशन इज इंपॉर्टेंट, SAR प्रोग्राम इज इंपॉर्टेंट, नमस्ते प्रोजेक्ट इज इंपॉर्टेंट। एंड आई होप गाइज यू गाइज हैव अपडेटेड आर अपडेटिंग योर सेल्फ फ्रॉम द PIB सेशंस एंड द गवर्नमेंट स्कीम्स रिविजन क्लासेस बिकॉज दिस आई हैव टोल्ड यू वेन द RBI नोटिफिकेशन वॉज आउट दैट आई एम नॉट गोइंग टू रिवाइज दीज गवर्नमेंट स्कीम्स डॉक्यूमेंट जो कि मैंने एनरोल्ड स्टूडेंट को दिए हैं। I am talking to the enrolled students right now, right? I hope you guys are updating yourselves to the PIB sessions and the government schemes revision sessions. मैंने पहले बोल दिया था कि अब मैं इस government scheme के document को नहीं छेड़ूंगा because it is not possible बार बार आप तक information पहुंचाना. Some people do not follow, they do not follow the announcements made on the discussion forum or on the telegram.
तो उनको नहीं पता चल पाएगा, राइट। मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स एंड आईटी, वेरी लेस नंबर ऑफ स्कीम्स आर देयर। प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता अभियान, उमंग ऐप, नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। देन पीएलआई स्कीम फॉर इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग, टाइड एंड समृद्ध, दीज वर रिसेंटली इन न्यूज, दैट्स व्हाई दीज आर इंपॉर्टेंट। मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स में ऑल द स्कीम्स स्टार्टिंग फ्रॉम नई और नया, नया सवेरा, नई मंजिल, नई रोशनी, नई उड़ान, प्रधानमंत्री जन विकास कार्यक्रम, वेरी इंपॉर्टेंट। बेगम हजरत महल नेशनल स्कॉलरशिप मिशन, इसलिए मैं कह रहा हूँ इसलिए बिकॉज ये बार बार न्यूज में आती है। पढ़ो प्रदेश स्कीम, आई एम टेलिंग इट इंपॉर्टेंट बिकॉज इट हैज बीन रिसेंटली डिसकंटिन्यूड इन द मंथ ऑफ जनवरी 2023। नाउ यू मस्ट बी वंडरिंग डिसकंटिन्यूड स्कीम भी पढ़ के जानी है, yes, पढ़ के जानी है। एंड देन पीएम विरासत का संवर्धन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, द मोस्ट इंपॉर्टेंट स्कीम फ्रॉम द मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स। अब आ जाओ स्किल डेवलपमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशिप पे। नेशनल अप्रेंटिसशिप प्रमोशन स्कीम, स्किल डेवलपमेंट मिशन, कौशल विकास योजना, थर्ड एडिशन ऑफ PMKVY, फोर्थ अभी तक आया नहीं है वरना वो उसमें से क्वेश्चन पक्का आता। ग्रामीण उद्यमी प्रोजेक्ट, सो मेनी टाइम्स वी हैव डिस्कस्ड इन PIB। लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट पे आ जाओ तो फर्स्ट थ्री स्कीम्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, श्रम योगी मानधन, लघु व्यापारी मानधन, अटल बीमित व्यक्ति कल्याण योजना। नेशनल करियर सर्विस प्रोजेक्ट वी हैव रिसेंटली डिस्कस्ड इन PIB, ठीक है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे हाईलाइट नहीं किया है। आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना, स्कीम फॉर रिहैबिलिटेशन ऑफ बॉन्डेड लेबर्स, स्कीम फॉर रिहैबिलिटेशन ऑफ चाइल्ड लेबर्स एंड राजीव गांधी श्रमिक कल्याण योजना, दीज वर इन न्यूज रिसेंटली, दैट्स व्हाई दीज आर इंपॉर्टेंट। सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट, सुगम्य भारत अभियान, वेरी इंपॉर्टेंट। राष्ट्रीय वायुश्री योजना, वेरी इंपॉर्टेंट। स्वच्छता उद्यमी योजना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। असीम, वेरी इंपॉर्टेंट। दीनदयाल डिसेबल्ड रिहैबिलिटेशन स्कीम इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट। Assistance to disabled person for purchase or fitting of aids and appliances, SAGE scheme, SMILE scheme, PM Daksh scheme for economic empowerment of D&T, this scheme is very very important, इसमें से I believe question इस बार आना चाहिए। Shrestha scheme is also very important, नई launch हुई है। DAY scheme, Dr. Ambedkar chairs, Atal Bhai Abhyuday, PM Yashasvi, Vishwas and Pradhan Mantri PM Ajay, all these schemes are guys very very important, you cannot afford to leave them। मिनिस्ट्री ऑफ वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट पे आ जाओ। पीएम पोषण, नॉट पीएम पोषण, जस्ट पोषण, पोषण, पीएम पोषण इज मिड डे मील, राइट, बट दिस पोषण इज फ्रॉम द मिनिस्ट्री ऑफ वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट एंड दैट पीएम पोषण इज फ्रॉम द मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, ठीक है, डोंट गेट कंफ्यूज। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, नेशनल क्रेच स्कीम विच इज नाउ कॉल्ड एज पल्ला, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, दिस वेरी इंपॉर्टेंट, बट ऑल्सो कंसिडर उज्ज्वला एंड वन स्टॉप सेंटर एज इम्पॉर्टेंट। जब इतना कर रहे हो तो दो तीन और कर लोगे तो उसमें कोई नुकसान नहीं है। पीएम केयर्स फॉर चिल्ड्रन स्कीम, वेरी इंपॉर्टेंट। मिशन शक्ति एंड मिशन वात्सल्य, तो भाई साहब मतलब आप समझ लो कि इसके बिना तो आपका काम चल ही नहीं सकता, राइट। मिनिस्ट्री ऑफ फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री, वेरी इंपॉर्टेंट। पीएम फॉर्मलाइजेशन ऑफ माइक्रो फूड प्रोसेसिंग एंटरप्राइजेस, यही एक ही स्कीम है इसमें जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पीएम किसान संपदा, मेगा फूड पार्क एंड ऑपरेशन ग्रीन, ऑल फोर आर वेरी इंपॉर्टेंट। न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी में पीएम कुसुम, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। नेशनल बायो एनर्जी प्रोग्राम एंड नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन, दीज वर इन न्यूज रिसेंटली, दैट्स व्हाई दीज आर इंपॉर्टेंट। मिनिस्ट्री ऑफ पावर, पीएम सहज बिजली हर घर योजना, पीएम सौभाग्य इन शॉर्ट, दैट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसके अलावा दीज वर इन न्यूज, दैट्स व्हाई आई हैव मार्क्ड देम एज द इंपॉर्टेंट स्कीम। मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स, EMRS was in news, that's why it is important, and Pradhan Mantri Adi Adarsh Gram Yojana was also in news, that's why this is also very important, and Adi Adarsh Gram Yojana se last year hi question aaya tha. Ministry of Fisheries, Animal Husbandry and Dairying, Matsya Sampada Yojana bahut hi zyada important hai, these three funds are very very important, and of course Sagar Parikrama is very very important, humne PIB mein discuss kar liya hai 100 baar. Rashtra Gokul Mission se last time question aa chuka hai, isliye I don't think ki is baar isme se koi question aana chahiye. मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स, फूड एंड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन, देयर इज ओनली वन वेरी इंपॉर्टेंट स्कीम हियर, वन नेशन वन राशन कार्ड, बट लास्ट ईयर क्वेश्चन आ गया है। एंड दिस ओपन मार्केट सेल स्कीम डोमेस्टिक, दिस वॉज रिसेंटली इन न्यूज इन PIB, एंड द वेरी इंपॉर्टेंट प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, दिस इज ऑल्सो गाइज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ऑलराइट। अब आ जाओ पार्ट थ्री पे जिसमें बहुत कम स्कीम्स है। मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवे, ओनली वन स्कीम भारतमाला परियोजना, टेक्सटाइल्स में समर्थ स्कीम, पीएम मित्रा इज वेरी इंपॉर्टेंट,
अमेंडेड टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन फंड स्कीम बार बार न्यूज में आती है, ये इसलिए इंपॉर्टेंट है, एंड नेशनल टेक्निकल टेक्सटाइल मिशन, ये भी न्यूज में काफी रहती है। मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ओनली वन स्कीम, दैट्स नेशनल आयुष मिशन। मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री ओनली 4-5 स्कीम्स, दीज आर मेक इन इंडिया, रॉटेप, स्टार्टअप सीड इंडिया फंड, स्टार्टअप इंडिया सीड फंड स्कीम, गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस, स्टार्टअप इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी प्रोटेक्शन स्कीम, क्रेडिट गारंटी स्कीम फॉर स्टार्टअप, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट वेरी इंपॉर्टेंट, एंड एक्सपोर्ट प्रमोशन फॉर कैपिटल गुड स्कीम, दैट्स ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। कम्युनिकेशन में जो रिसेंटली न्यूज में था, दैट्स ओनली रिक्वायर्ड, यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन फंड, टेक्नोलॉजी टेलीकॉम टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट फंड स्कीम, एंड पीएम वन, राइट। एनवायरमेंट फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज ओनली 2 स्कीम्स, नेशनल मिशन फॉर ग्रीन इंडिया एंड नेशनल एक्शन प्लान फॉर क्लाइमेट चेंज, दैट्स इनफ। मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म वेरी लेस चांसेस, बट लेट्स डू 2 स्कीम्स हियर, प्रसाद एंड स्वदेश दर्शन। एमएसएमई में कुछ वेरी इंपॉर्टेंट स्कीम्स आर देयर, PM's Employment Generation Program, very very important, Samarth, very important, and these four are to very very important, especially these two, MSME Innovative and Z Certification, very very important, National SC/ST Hub Scheme, 50 बार PIB में पढ़ा चुका हूँ मैं, Rehab Project इसलिए क्योंकि अभी recently news में था। Ministry of Jal Shakti, Namami Gange Program, Drip Project, Swachh Bharat Mission, Grameen Phase 2, Atal Bhujal Yojana से इस बार मुझे लगता है question आना चाहिए, अटल भूजल योजना से, लेट्स सी आता है कि नहीं आता है, बट लगता है मुझे कि आना चाहिए। एंड जल जीवन मिशन ऑफ कोर्स कितना इंपॉर्टेंट है ये बताने की जरूरत पड़नी नहीं चाहिए मेरे को, ठीक है जी। वन सेकेंड, ओके चलते, मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी वेरी लेस नंबर ऑफ स्कीम्स, नेशनल बायोफार्मा मिशन, मिशन इनोवेशन, CSIR Aroma Mission, because बहुत बार न्यूज में आती है, and these three schemes were recently in news, that's why these are important. Earth Sciences की बात करें तो ग्रामीण कृषि मौसम सेवा प्रोजेक्ट एंड पेसर, because these were in news. Ministry of Home Affairs में एक ही करके जाओ, वाइब्रेंट विलेजेस प्रोग्राम, और कर ही लिया होगा PIB में अब तक में आपने, यूथ अवेयर एंड स्पोर्ट्स में छोड़ सकते हो, अगर टाइम मिलता है तो यू कैन डू खेलो इंडिया एंड राष्ट्रीय युवा सशक्तिकरण कार्यक्रम, माइंस में यू कैन लीव इट। केमिकल एंड फर्टिलाइजर प्रधानमंत्री भारतीय जनऔषधि परियोजना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, और इसमें कुछ अपडेट्स आए हैं, लेट मी टेल यू हियर, एनरोल स्टूडेंट ध्यान रखें इस बात को, प्रधानमंत्री भारतीय जनऔषधि परियोजना में कुछ अपडेट्स आए हैं, अपकमिंग पीआईबी सेशन में मैं लेके आऊंगा, डोंट वरी। स्कीम फॉर स्ट्रेंथनिंग ऑफ फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री एंड स्कीम फॉर बल्क ड्रग प्रॉक्स, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन, कृषि उड़ान एंड डिजी यात्रा आर वेरी इंपॉर्टेंट, एंड PLI इंसेंटिव स्कीम फॉर ड्रोन एंड ड्रोन कॉम्पोनेंट्स इंपॉर्टेंट, बिकॉज न्यूज में रहता है। हेवी इंडस्ट्री में फेम करके जाओ काफी है, और कल्चर में स्कीम ऑफ फाइनेंशियल असिस्टेंस फॉर वेटरन आर्टिस्ट, वो भी इसलिए बिकॉज ये न्यूज में था। डिफेंस में IDEX इज इंपॉर्टेंट, डेयर टू ड्रीम ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि न्यूज में था। डेवलपमेंट ऑफ नॉर्थ ईस्टर्न रीजन मिनिस्ट्री, आत्मनिर्भर हस्तशिल्प कार स्कीम वेरी इंपॉर्टेंट, PM डिवाइन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एंड मिशन ऑर्गेनिक वैल्यू चेन डेवलपमेंट फॉर नॉर्थ ईस्टर्न रीजन इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज में एक ही है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, दैट इज स्वामित्व। पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस में एक ही है भाई, उज्ज्वला योजना। रेलवेज में अमृत भारत स्टेशन स्कीम कर लो, दैट्स इनफ। स्टैटिस्टिक्स एंड प्रोग्राम इंप्लीमेंटेशन में MPLAT वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एंड मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन में ये 5 स्कीम्स है, 5 करके जानी है, छोड़नी एक भी नहीं है, ठीक है, बस दैट्स इट। ऑलराइट गाइस, सो दैट्स इट, इतना ही आपको करके जाना है, और कुछ भी करके जाने की आपको जरूरत नहीं है गवर्नमेंट स्कीम में, और ये टोटल 250 भी नहीं है, ये अराउंड 230 है, और कुछ स्कीम्स आपको, मोस्ट ऑफ द स्कीम्स जो कि आपको PIB में करनी है वो यहाँ पे ही लिस्ट में है, कुछ बच गई हैं वो आप कर लेना। ऑलराइट, तो 250 से ज्यादा स्कीम्स ये नहीं बनेंगी, इतना करके जाओगे तो आई बिलीव यू गाइज विल बी एबल टू सॉल्व ऑल द क्वेश्चंस फ्रॉम द गवर्नमेंट स्कीम्स। And I hope guys this session, this class was helpful for you. And for this PDF, you can subscribe the Telegram channel. The link is provided in the description. This PDF will be shared on the Telegram channel. Right? And yeah, I will see you in some other session. Till then, keep studying and keep studying hard. Goodbye, take care and God bless.